दोस्तों, ये जो कारपेंटर का काम है ये कोई आसान काम नहीं है। इसमें दिमाग लड़ाना पड़ता है। और जब दिमाग लड़ाएंगे तो तब जाके इसका रिजल्ट जो है ना पॉजिटिव आता है। वरना अच्छी खासी लकड़ी का भी सत्यानाश हो जाता है। तो यहाँ पे कारपेंटर इसको यहाँ पे एडजस्ट कर रहे हैं, किस तरीके से अपना स्किल दिखा रहे हैं, किस तरीके से अपना दिमाग इस्तेमाल कर रहे हैं। यहाँ पे देखिए किस तरीके से इसको जोड़ देगा। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ऐसे वीडियोस आपको देखने को मिलेंगे जिसमें आप कुछ ना कुछ ज़रूरी डेली लाइफ के लिए सीखोगे।